अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं रेड ड्रैगन के मैकेनिकल कीबोर्ड, जिसका मॉडल नंबर है K569। दोस्तों, मैं आपको बताता चला जाऊँ कि ये ब्लू स्विचेस के साथ आता है। मैंने जब मैकेनिकल कीबोर्ड बाय करना था तो मैंने उसके लिए बहुत रिसर्च की, बहुत वर्किंग की। उस वर्किंग के बाद ये बहुत ही बजट रेंज कीबोर्ड है और ये ब्लू स्विचेस के साथ आता है। ठीक है, इसमें RGB लाइटिंग है। मैं आपको इसको अनबॉक्स करके दिखाता हूँ। ये देखिए। तो दोस्तों, हम इसको अनबॉक्स करने लगे हैं। ये देखिए। तो ये आप देख सकते हैं जी, ये इसका की रिमूवर है। अगर आप किसी की को चेंज करना चाहते हैं, इसकी सर्विस कर सकते हैं इस की रिमूवर को यूज़ करके। ठीक है। और ये देखिए, बहुत ही प्यारा कीबोर्ड है, बहुत स्लीकिश है, बहुत इसका अच्छा डिज़ाइन है। आप वर्किंग करेंगे तो रेड ड्रैगन में आपको ये सबसे ज़्यादा बेस्ट डिज़ाइन में कीबोर्ड मिलेगा। जी दोस्तों, आप देख सकते हैं, एक तो हमारे पास इसका एक की रिमूवर आया है, दूसरा हमारे पास इसके मैनुअल इंस्ट्रक्शंस हैं। इसमें आपको इसके की ऑपरेशंस मिलेंगे और प्लस आपको इसमें इसकी जो लाइटिंग मोड्स हैं उसकी आपको डिटेल मिलेगी। तो दोस्तों, ये देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा है, ब्लू स्विचेस के साथ है। ठीक है, बहुत ही ज़बरदस्त कीबोर्ड है। ये देखें, इसके साइड पे भी RGB लाइट्स की ब्लिंकिंग्स हैं। ठीक है, और बहुत ज़बरदस्त कीबोर्ड है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। मैं पर्सनली आपको रिकमेंड करता हूँ इस कीबोर्ड को बाय करें। बहुत अच्छा कीबोर्ड है और इस रेंज में ये बेस्ट है। दोस्तों, ये मुझे 6,700 रुपये में मिला, ओनली इन 6700। ये हफीज़ सेंटर से आप बाय कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।